अस्सलाम वालेकुम। आज आपके लिए खांसी का इलाज। बहुत परेशान हो गए जब से कोरोना आया। जब से खांसी एक बार हो जाए तो जाने का नाम नहीं लेती। तंग आ गए हम सिरप पी पी कर, लेकिन ये खांसी कहीं जाने वाली नहीं है। तो आज मैं आपके लिए इसका इलाज लाई हूँ। आप ज़रूर इसको ट्राई करिएगा। बहुत ज़बरदस्त ये जो इलाज है, ये सामने आप मनक्का देख रहे हैं जिसे मैं गर्म कर रही हूँ। तो आपने 5 मनक्का लेना है। ये आसानी से आपको पंसार की दुकान से मिलेगा। एक काला मनक्का होता है और एक लाल, आपको काले वाला लेना है। तो इसको आपने हल्का सा गर्म कर लेना है और फिर उसके बाद आपने एक कटोरी में 1 चुटकी काली मिर्च और ये मलट्ठी पाउडर है, आराम से आपको मिलेगा पंसार की दुकान से। तो आपने 1 चुटकी मलट्ठी की और यहाँ पर 1 चम्मच शहद। शहद आपको ओरिजिनल होना चाहिए। तो इन सब चीज़ों को आपने मिक्स कर लेना है। घर में इससे बेहतरीन इलाज आपको किसी ने नहीं बताया होगा। तो आपने इसको अच्छे से मिक्स करके रखना है। अब जो मनक्का हमने लिया था, गर्म किया है उसे थोड़ा सा, ताकि ये थोड़ा नरम हो जाए। ये सख्त होता है, होते ही अंगूर हैं जिसे खुश्क किया हुआ होता है। एक किशमिश होती है, वो छोटी होती है, मनक्का बड़ा होता है। आपने इसके अंदर छुरी की मदद से ज़रा सा कट लगाना है, पूरा नहीं खोलिएगा। बस थोड़ा सा आपको कट लगाकर इसको खोलना है और इसके अंदर से ये देखिए बीज निकलेंगे। इन बीज को आपने फेंक देना है और इसके अंदर जो स्पेस होगी उसके अंदर आपने ये शहद वाला जो मिक्सचर हमने तैयार किया है, इसके अंदर इसकी आपने फिलिंग कर लेनी है। इसी तरह जो 5 मनक्के मैंने लिए और इसके अंदर इसकी फिलिंग कर ली। ये जो आपको डोज शो करवा रही हूँ सिर्फ एक टाइम की डोज है। आप जितने दिन लेंगे तो आपको 5 मनक्के लेने होंगे। तो ये देखिए सारे मनक्के मैंने यहाँ पर फिलिंग करके रख दिए। अब हमें दोबारा से इसे गर्म करना है। अब आपने जो फिलिंग की थी उसकी साइड आपको ऊपर रखनी होगी और फिर इसको आपने आराम से इसके अंदर रखकर इसको थोड़ा सा गर्म कर लेना है। इतना गर्म नहीं करिएगा कि ये जल जाए, बस ऐसे कि इसके अंदर जो शहद है उसमें भी ज़रा हीट चली जाए। बाकी का जो मिक्सचर बचा है वो भी आप इसके साथ ही खा लीजिएगा। इसको आप रात सोने से पहले खाएंगे और उसके बाद पानी, खाना वगैरह कुछ भी नहीं खाएंगे और ऐसे ही सो जाएंगे। 3 दिन आप ये करिएगा, देखिएगा ज़बरदस्त रिज़ल्ट आपको मिलेगा। बच्चे, बूढ़े, जवान सब इसे खा सकते हैं। बहुत ज़बरदस्त टोटका है, ज़रूर आजमाइएगा। चलते हैं फिर, अल्लाह हाफिज़।